Hello friends, today I am taking the 5 new words related to body noises. Now the first one is burping. Burp मतलब होता है डकार लेना. खाना खाने के बाद जब आपको डकार आती है उसको burp बोलते हैं या belching बोलते हैं belch. Okay. The second word is hiccups. Hiccups मतलब होता है हिचकी. जब आपको किसी की याद आती है ऐसा कहा जाता है तब आपको हिचकी आती है उसको हिकअप्स बोलते हैं इंग्लिश में. थर्ड वन होता है जब आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है और आप उबासी लेते हो उस उबासी को बोलते हैं यॉनिंग. यॉन. नाउ वेन एवर आई यूज टू स्टडी इन द स्कूल आई यॉन अ लॉट एट दैट टाइम. द फोर्थ वन इज विच आई एम टेकिंग स्नोरिंग. स्नोरिंग एक कॉमन हैबिट होती है जो एल्डर्स में बहुत ज़्यादा पाई जाती है और इसको हिंदी में बोलते हैं खराटे लेना. ओके, सो डोंट स्नोर व्हेन समवन इज स्लीपिंग विथ यू. द लास्ट वन विच आई एम टेकिंग इज ग्रॉलिंग टमी. इसका मतलब होता है जब आपके स्टमक में हंगर या नर्वसनेस की वजह से कुछ आवाज़ होती है गुड़ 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 की, उसको बोलते हैं ग्रॉलिंग टमी. सो दीज आर द वर्ड्स. कीप प्रैक्टिसिंग, कीप शेयरिंग योर फीडबैक. थैंक यू सो मच. हैव ए नाइस डे.